हेलो एवरीवन, वेलकम टू आर प्यारा सा टेस्टी सा चैनल। माय नेम इज़ जानवी डोगरा एंड आज के लिए मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त। मुझे पता आप सब लोगों को भूख लग रही है, तो चलो फिर चलते हैं चाक कल्चर और देते हैं आपको वहाँ का टूर, वहाँ का फूड रिव्यू करेंगे। दिस इज़ जस्ट एन आउटलुक ऑफ द वीडियो। फॉर डिटेल रिव्यू पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी, और अगर वीडियो पसंद आएगी तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। आज हम फिर से आ गए हैं एक नए रेस्टोरेंट रिव्यू के साथ। ये रेस्टोरेंट उधमपुर में है, नाम से आपको पता चल ही रहा होगा, चा कल्चर है। चाय कल्चर नहीं, चा कल्चर। तो ढोबी में चाय को चा बोलते हैं। तो इनके पास काफ़ी इंटरेस्टिंग मेन्यू में आइटम्स हैं। अभी हम थोड़ी देर में अंदर जाएंगे और एक्सप्लोर करेंगे एंड विल टेल यू। नॉन वेज इन्होंने रिसेंट यहाँ पे स्टार्ट किया है, तो हम इनकी नॉन वेज आइटम्स फोकस करेंगे कि क्या क्या इनके पास चिकन आइटम्स में। तो उधमपुर वालों चलो फिर चलते हैं और दिखाते हैं आपको कि क्या क्या है इनके पास हमारे लिए। सो गाइज, लेट्स स्टार्ट विद द रेस्टोरेंट रिव्यू, बट बिफोर दैट डू नॉट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन एंड ऑल्सो सब्सक्राइब टू आवर चैनल फॉर मोर सच इंटरेस्टिंग रिव्यू वीडियोज इन द फ्यूचर एज वेल। Let's start with the ambience of this cafe. When I entered this place, I was really amazed by seeing the way in which they have utilized the space. Though the space is not much, but they have utilized it in such a beautiful way. The first thing which I noticed was the design and artwork on walls. It was different, and you can also see that the color which they have used on wall is very light. With that, to balance it, they have used bright color furniture. Talking about their menu, I really liked it because it was super affordable and they have different variety of cha, coffee, Maggi, sandwich, pizza, wraps, rolls, and also they serve amazing quality of non-veg, like you get chicken biryani here. Apart from this, they also have other variety in chicken like Afghani chicken, barbecue chicken wings and much more. The first drink which I tried from their menu was this green apple mojito and mango slush. Though I didn't like mango slush much, but green apple was superb. In drinks, the third thing which I tried was this cold coffee with ice cream. Ice cream quality was superb and it was looking fresh and the taste was amazing. I really enjoyed it. And after that, I thought, let's go with the starters. So I tried their peri peri momos and they were amazing, like seriously amazing. I don't have words to describe the taste of these momos. They were perfectly prepared and the gravy was superb. If you go there, I would definitely recommend you to try their peri peri momos at least once. And the price of these momos is also super affordable, like you get 7-8 piece of momos in just rupees 70 or 80. And next thing which I tried was their cheesy spicy sandwich pizza. I really liked it and this was also super affordable, like you get this whole sandwich pizza in just rupees 70. What more you need, guys? And the taste was also superb. Next thing which I ordered from their menu was these garlic bread, and it was okay. The taste of garlic was not coming that prominently, but I liked it. Like you can try it. If I have to rate it, I will rate it 2.5 out of 5, but yeah, you can give it a try. And let me tell you that Cha Culture is a two-story cafe, so there is sitting arrangement on first floor as well. And I really like the theme of this cafe a lot. The lighting was dim and every wall has different design, even on the first floor as well. And there are a lot of places where you can get photos clicked. And next thing which I tried from their menu was chicken item. The next item which I tried from their menu was this chicken wrap. It was really delicious and I am a big chicken lover, so for me it was like a treat. Perfect combination of chicken and mayonnaise as well as vegetables. I really like this wrap and you can also try it if you go there. Apart from this, in chicken items, I tried their chicken nuggets. They were also super good and they had a lot of cheese in them. Then I tried their chicken wings. Chicken wings were my most favorite from their non-veg menu and their dip was also superb. Then I tried their blueberry shake as well and it was also yummy.
अपार्ट फ्रॉम दिस चाय ट्राई करना तो बनता ही था बिकॉज नाम ही चाय कल्चर है. सो मैंने तीन फ्लेवर की चाय ट्राई की थोड़ी थोड़ी. एक मैंने केसर किया ट्राई, दूसरा मैंने चॉकलेट ट्राई किया था एंड थर्ड वन मुझे याद नहीं आ रहा. आई थिंक आई ट्राइड पान वाली चाय, राइट. एंड देन इन डेजर्ट्स कुछ मीठा तो बनता ही था ना, तो आई ट्राइड देयर चॉकलेट ब्राउनी एंड यू गेट जस्ट सच अ फुल प्लेट ऑफ चॉकलेट ब्राउनी इन जस्ट ₹80. कैन यू बिलीव इट? So guys, overall my experience at Cha Culture Udhampur was good. So let's now talk with owner of this cafe and ask him few questions. Hello everyone. तो आज हम आगे हैं Cha Culture में. हमने इनका खाना तो try कर ही लिया. अब हम इनके यहाँ के owner से मिलेंगे और इनसे बात करेंगे. तो आपका नाम क्या है? अभिनव. ओके, तो आपने पहली question ये है कि आपने इसका नाम Cha Culture नहीं रख के Cha Culture क्यों रखा? इसके पीछे क्या थॉट है? वेल, इसके पीछे थॉट ये है कि चाय, हम डोगरी में बोलते हैं चाय को चा. हाँ जी. तो इस करके उसको हमने ब्लेंड किया है थोड़ा अंग्रेजी के साथ, थोड़ी डोगरी संस्कृति उठा के चा कल्चर. ओके, तो देखिए ये डोगरा कल्चर को प्रमोट कर रहे हैं एंड डोगरी लैंग्वेज जो काफ़ी हमारे हम देखते हैं घरों में भी लोग नहीं बोलते, पर ये उसको भी प्रमोट कर रहे हैं, विच इज़ रियली अ वेरी गुड थिंग. एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ की स्पेशलिटी क्या है? जो यहाँ पे आए तो उसको दो तीन चीज़ें ऐसी कौन सी हैं जो मस्ट ट्राई करनी चाहिए? वो दो तीन चीज़ों में हम चाय काफ़ी वैरायटी में सर्व करते हैं. चॉकलेट चाय, पान चाय, मसाला चाय. तो अमूमन आपको एक ही तरीके की चाय मिलेगी, पर हम काफ़ी सारी देते हैं. जी, और आप पेरी पेरी मोमोज ट्राई कर सकते हैं. पेरी पेरी मोमोज, देखिए इनके पास चाय की अमेजिंग वैरायटी है. सो चाय पी के ज़रूर जाइए डोगरा लोगों, तो से सारे इतने आइए, चाय ज़रूर पीनी है. एंड इनके पास ना पान चाय है, केसर चाय है, चॉकलेट चाय है. ऐसी अमेजिंग वैरायटी ऑफ चाय आपको और कहीं उधमपुर में मुझे नहीं लगता मिलेगी. सो डेफिनेटली यहाँ आना तो बनता ही है. और मैं देख रही हूँ आपका यहाँ का एम्बियंस बहुत अच्छा है. हर वॉल पर अलग थीम है, बहुत ब्राइट कलर्स यूज़ किया है. सो ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया है? यू सी, जम्मू को जनरली जैसे बोलते हैं मेल्टिंग कल्चरल मेल्टिंग पॉट है. आपको भांति भांति के लोग मिलेंगे, हर जगह के लोग मिलेंगे. तो ये कलर्स का भी कुछ थीम हमने इसी यही सोच के डिसाइड किया कि जैसे कि आपको, जैसे लोगों में आपको बहुत सारी वैरायटी मिलेगी, अलग अलग लोग मिलेंगे, वैसे हम खाने में थोड़ी वैरायटी दें और एम्बियंस में. ओके, सो बहुत ही कलरफुल थीम है इस कैफ़े की. आप देख लो हर वॉल पे ब्राइट कलर्स है. जैसे हमारे जम्मू कश्मीर में हर जगह के लोग जम्मू में मिलते हैं, भद्रवाड़ के, डोडा के, उधमपुर एंड ऑल द अदर प्लेसेस. तो यहाँ पे भी उन्होंने उसी थीम को रखा है और डाइवर्सिटी को दिखाया है. सो आई रियली लाइक देयर कॉन्सेप्ट. और लास्ट में हम यही बोलेंगे कि आपका कैफ़े हमें बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही इनोवेटिव थीम है और बहुत जल्दी नेक्स्ट टाइम आएंगे. तो इसी के साथ आज की वीडियो को एंड करते हैं. आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी फिर ऐसे कैफ़े रिव्यू के साथ. तब तक वॉच करते रहिए हमारी YouTube वीडियोस और लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना. बाय बाय.